आगे झुकी झुकी कर दो। झुकने में बनता है, झुकने में दर्द होता है, जब सो के उठने में दर्द होता है क्या? हो जाता है करवट लेने में? हाँ, उसमें दर्द होता रहता है। जब खड़ा होकर बैठते हैं या उठने में उसमें भी दर्द होता है? देखो दर्द हो रहा है, काफ़ी दर्द हो रहा है। ऊपर हो जाए तो बैक झुको, ये पीछा हो रहा है, दर्द दर्द हो रहा है। बैठे खड़ा हो जाए। कैसा दर्द झुकने बैठने में बहुत पहले के मुकाबले कैसा है? पहले से तो कम। पहले क्या क्या दिक्कत होता था ये? पहले वही झुकने उठने में जब कोई काम करके जैसे करते थे तो पूरा ऐसे मतलब न होता था। अच्छा बैठे। और सोने में जब सोते थे तो करवट लेने में दिक्कत होता था? दिक्कत है, रात को क्या लगता था कि कमर टूट जाएगा या कनकनी ज़्यादा टाइप दर्द हो रहा था, मतलब नहीं करवट हो रहा था। नहीं हो पाता था? जब खाना खाने के लिए बैठते थे उस समय दर्द पहले के मुकाबले दर्द कैसा? पहले से आराम। इसका मतलब कंप्लीट है आपका, बढ़िया। लेटे बंदा